वो भाग्यशाली दिन होगा जब हृदय से ये आवाज आएगी कि प्रभु आपसे कुछ नहीं चाहिए, बस आप चाहिए। वो दिन, वो पल, वो क्षण धन्य होगा। सारे जगत के देवताओं को पूजते हैं हम इच्छाओं की पूर्ति के लिए। वो दिन सौभाग्य का दिन होगा जब इच्छाएं विदा हो जाएंगी और हृदय से ये भाव आएगा, अब का जूनाथ ना चाह